बाप ने कहा बेटों से कि खेत बाग घर बेच दूं, चलकर रहूं तुम्हारे साथ शहर में। यही होता है, दोनों बेटे अगर अफसर हैं और कमा रहे हैं तो घर गांव से कोई मोह नहीं, यही राय देते हैं। तो कहा बाप ने कि खेत बाग घर बेच दूं, चलकर रहूं तुम्हारे साथ शहर में, एक महीना छोटे के घर, एक महीना बड़े के घर में। इतने पर भी एक ही बेटा नहीं पाल पाता। खेत बाग घर बेच दूं, चलकर रहूं तुम्हारे साथ शहर में, एक महीना छोटे के घर, एक महीना बड़े के घर में। ठीक कह रहे हो मेरे बेटों, समझ में मुझसे बढ़कर हो तुम। मैं किसान अनपढ़ गंवार हूं, पढ़े लिखे हो अफसर हो तुम। कांधा अपनी मां की अर्थी को न दे सके इसका गम है। नहीं आए थे उस दिन जिस दिन मां का देहांत हुआ। कांधा, सत्य घटना का वर्णन कर रहा हूं मित्रों। कांधा अपनी मां की अर्थी को न दे सके इसका गम है, लेकिन 13वीं पर आए ये एहसान क्या मुझ पर कम है। क्या बतलाएं तुमको हमने कितने नाजों से पाला था, क्या बतलाऊं तुमको हमने कितने नाजों से पाला था। तुम दोनों को चमकाने में खुद को धूमिल कर डाला था, ढंग की शिक्षा के प्रबंध में दिन बीते कितने बेढंगे। किसी तरह सिर ढका अगर तो पांव रह गए अपने नंगे। तुम्हें जिंदगी मान लिया था, तुम्हें जिंदगी मान लिया था, इसी लगन में थके नहारे। हम कितने बेरंग हुए तब सुर्ख हो सके स्वप्न तुम्हारे, हम कितने बेरंग हुए तब सुर्ख हो सके स्वप्न तुम्हारे। स्वयं बेसुरे हुए तुम्हारे जीवन के संगीत की खातिर, कदम कदम पर हमें हारना पड़ा तुम्हारी जीत की खातिर। जीत मिली तो क्या बतलाऊं कितनी फूल गई थी छाती, जीत मिली तो क्या बतलाऊं कितनी फूल गई थी छाती, लेकिन किस्मत ऐसी निकली हार गए हम जीती बाजी। 3 महीने तक मां तड़पी, तड़प तड़प कर देखी रास्ता, मगर न आए उसके बेटे, एक व्यस्त दूजा भी व्यस्त था। पूरी काया कान थी उसकी, हर आहट को आंक रही थी, आंखों की बेचैनी पल पल दरवाजे को झांक रही थी। बीमारी उसका क्या करती, जीने की दृढ़ता थी गहरी, लेकिन अपने पन की टूटन शायद झेल न पाई ठठरी। मां करती रह गई प्रतीक्षा अपने बेटों के आने की, मां करती रह गई प्रतीक्षा अपने बेटों के आने की, बेटे करते रहे प्रतीक्षा मां के प्राण निकल जाने की। उम्मीदों की ढली दोपहर एक कसैली सांझ हो गई, दो दो बेटों की महतारी अंत समय में बांझ हो गई। उम्मीदों की ढली दोपहर एक कसैली सांझ हो गई, दो दो बेटों की महतारी अंत समय में बांझ हो गई। कभी स्वार्थी सगा न होगा कितनी भी ऊंचाई छूले, मां को भूले बाप को भूले, बाप की तुम संपत्ति न भूले। जो भी पास है बेच के दे दूं, जो भी पास है बेच के दे दूं, गांव छोड़ दूं, शहर चलूं मैं, कहां से अब विश्वास बोलाऊं, शहर चलूं और हाथ मलूं मैं, कहां से अब विश्वास बोलाऊं, शहर चलूं और हाथ मलूं मैं। माना कम है सुख सुविधाएं, जीने का आधार बहुत है। माना कम है सुख सुविधाएं, जीने का आधार बहुत है, पैसा बहुत नहीं है लेकिन मेरे गांव में प्यार बहुत है। माना कम है सुख सुविधाएं, जीने का आधार बहुत है, पैसा बहुत नहीं है लेकिन मेरे गांव में प्यार बहुत है। तुम दोनों इंग्लिश माध्यम के स्कूलों में पढ़े हुए हो। बड़ा पश्चाताप हुआ उस बाप के दिल में और तब कहा कि तुम दोनों इंग्लिश माध्यम के स्कूलों में पढ़े हुए हो, अंग्रेजी में बचपन बीता, अंग्रेजी में बड़े हुए हो, तो तुम जो यह बर्ताव किए हो यह ताज्जुब की बात नहीं है। तुम जो यह बर्ताव किए हो यह ताज्जुब की बात नहीं है, क्योंकि अंग्रेजी की किसी किताब में श्रवण कुमार का पाठ नहीं है कि तुम
हम जो यह बर्ताव किए हो ये ताज्जुब की बात नहीं है। अंग्रेजी की किसी किताब में श्रवण कुमार का पाठ नहीं है। रास्ता देख रहे अशकों का आशीर्वाद भी ले न सके तुम, मेरे लायक बेटो माँ को अंजलि भर जल दे न सके तुम। देखो देखो, इसका नाम है कल्लू। वही पड़ोस का एक नौजवान खड़ा है, इशारा किया बाप ने कि देखो देखो, इसका नाम है कल्लू, हमें खिलाकर फिर कुछ खाया, 3 महीने साथ रहा ये, कब सोया मैं जान न पाया। बेटा वह जो बुझते मन में जीवन की एक आस जगाए, बेटा वह कपते हाथों की जो बढ़कर लाठी बन जाए, बेटा वह जो बुझते मन में जीवन की एक आस जगाए, बेटा वह कपते हाथों की जो बढ़कर लाठी बन जाए, तुम दोनों इतिहास रचे हो। कांधा देने भी नहीं आए, तुम दोनों इतिहास रचे हो, तो मैं भी नया इतिहास रचूंगा, खेत बाग घर जो भी पास है सब कल्लू के नाम करूंगा। कि तुम दोनों इतिहास रचे हो तो मैं भी नया इतिहास रचूंगा, खेत बाग घर जो भी पास है सब कल्लू के नाम लिखूंगा। अब न मुझे परवाह कि मुझको स्वर्ग नर्क या मोक्ष मिलेगा, मैं कल्लू को हक देता हूं, यही मुखाग्नि मुझे अब देगा। मैं कल्लू को हक देता हूं, यही मुखाग्नि मुझे अब देगा।